हेलो दोस्तों, कुबोटा ट्रैक्टर का ये गियर बॉक्स कंप्लीट हो चुका है। तो आज हम इसकी चैसिस भी कंप्लीट कर देंगे। इसके लिए हमने यहाँ पर रखा है पाइप और 2 बेरिंग। तो पहले मैं बेरिंग को पाइप में फिट कर दूंगा। जब मैंने फिट करने की कोशिश की तो फिट नहीं हो रहा था, तो अब पाइप की साइज़ भी थोड़ा बड़ा कर देंगे। दोस्तों, पाइप की दोनों तरफ होल की साइज बड़ा कर दिया है। अब मैं इसमें जल्दी बेरिंग भी फिट कर दूंगा। बेरिंग फिट करने से डिफरेंशियल जल्दी खराब नहीं होगा और गाड़ी स्मूथली चलेगा। इसलिए मैंने इसमें टोटल 4 बेरिंग यूज किया हूँ, लेकिन आप लोग 2 में भी हम चला सकते हो, 2 में भी हो जाएगा ये। अब मैं इसको यहाँ पर फिट कर दूंगा। फिट करने के लिए डिफरेंशियल का जो रॉड होता है उसमें मैंने थोड़ा टेप को यूज किया हूँ ताकि बेरिंग में फिट आ जाए, क्योंकि ये बेरिंग का साइज और ये डिफरेंशियल का रॉड मैच नहीं होगा, तो इसलिए मैंने ये जुगाड़ कर लिया हूँ।